एयरपोर्ट इंडिगो की फ़्लाइट बहुत सारी डिले है। कुछ नहीं, जब स्पाइस जेट वालों की डिले होती थी ना तो इंडिगो वाले बड़े हंसते थे, उनकी बद्दुआ लग गई इनको। इंडिगो वालों को स्पाइस जेट वाले की बद्दुआ लग गई है, बड़े हंसते थे ये लोग स्पाइस जेट वालों के ऊपर। अरे आज फिर डिले हो गई, आज फिर डिले हो गई। आज इनके तो 3 दिन से हालत ख़राब है। एक्स्ट्रा चेयर लेके आए लोग बाहर से खरीद के।